वेलकम टू केमिस्ट्री एकेडमी फजंदार हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज वहू। नाउ स्टूडेंट, आवर करंट टॉपिक इज सॉल्यूशन एंड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। नाउ सो फार इन केस ऑफ सॉल्यूशन एंड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी वी हैव कवर्ड डेफिनेशन ऑफ सॉल्यूशन, व्हाट आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन, ओके, नाउ व्हाट इज सॉल्युबिलिटी, व्हाट आर सॉल्युबिलिटी फैक्टर्स विच अफेक्ट द सॉल्युबिलिटी, ओके, लाइक टेम्परेचर, प्रेशर, नेचर ऑफ सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट, देन व्हाट इज हेनरीज लॉ वी हैव कवर्ड, देन डायरेक्टली वी हैव स्टार्ट द कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। नाउ व्हाट इज कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, व्हाट आर द डिफरेंट वेज टू एक्सप्रेस द कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, मीन्स एग्जाम्पल ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। क्या है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी? द प्रॉपर्टी हुज वैल्यू डिपेंड्स अपॉन नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स। नाउ नंबर मीन्स वी कैन से अमाउंट या कॉन्सेंट्रेशन, नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल, अमाउंट या कॉन्सेंट्रेशन, बट डू नॉट डिपेंड्स अपॉन द नेचर ऑफ सॉल्यूट, नेचर पर डिपेंड नहीं रहता, ओके। नाउ देर आर फोर डिफरेंट कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। वन इज योर रिलेटिव लोअरिंग इन वेपर प्रेशर, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, एंड लास्ट वन ऑस्मोटिक प्रेशर। ना फर्स्ट कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, दैट इज योर रिलेटिव लोअरिंग इन वेपर प्रेशर, इन डिटेल वीडियो लेक्चर नंबर सेकेंड एंड थर्ड वी हैव कवर्ड, ओके। नाउ इन केस ऑफ रिलेटिव लोअरिंग इन वेपर प्रेशर, वी हैव स्टार्टेड द कंसेप्ट फ्रॉम वेपर प्रेशर। व्हाट इज वेपर प्रेशर? What is lowering in vapor pressure? What is relative lowering in vapor pressure? And then we have discussed Raoult's law. Okay. Now two Raoult's law statement we have discussed. One is your Raoult's law for binary solution, and second one Raoult's law for non-volatile solute. Okay. Then how to determine molecular weight of solute by elevation in boiling point? That M2, molecular weight of solute means M2. All this part we have discussed in case of your video lecture number second and third. Now in this lecture we are going to discuss the second and third colligative property. One is your elevation in boiling point, and next third colligative property is depression in freezing point. We will try to cover. Now our second colligative property is elevation in boiling point, okay, boiling point ka badhna, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। अब एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट स्टार्ट करने से पहले वी विल डिस्कस एग्जैक्टली व्हाट इज बॉइलिंग पॉइंट। अब ये जो कंसेप्ट है, व्हाट इज बॉइलिंग पॉइंट, इन केस ऑफ योर 8th, 9th, 10th स्टैंडर्ड इन योर बेसिक एजुकेशन आप लोगों ने स्टडी किया है। नाउ बॉइलिंग पॉइंट मीन्स इन सिंपल वे वी कैन डिफाइन द टेम्परेचर एट विच लिक्विड बिगिन्स टू बॉइल, the temperature at which liquid begins to boil, or according to your syllabus we can say boiling point is the temperature at which vapor pressure of liquid is equal to atmospheric pressure, vapor pressure of liquid is equal to atmospheric pressure, okay, vapor pressure of liquid is equal to atmospheric pressure, and this definition, it is the definition of boiling point, the temperature at which vapor pressure of liquid is equal to atmospheric pressure. Now is equal to atmospheric pressure means it is 1 atmosphere, kitna pressure rahega, 1 atmospheric pressure, and this is the definition of boiling point, the constant temperature at which vapor pressure of liquid is equal to atmospheric pressure. Now the point arise here, the question arise, what is vapor pressure? Aap logon ne study kiya, the pressure exerted due to the vapors of liquid in equilibrium with liquid at a given temperature, and that is called as the vapor pressure, okay. So this is a simple definition of boiling point. Now our concept is एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, मतलब बॉइलिंग पॉइंट का बढ़ना, बॉइलिंग पॉइंट विल इंक्रीज, व्हेन बॉइलिंग पॉइंट विल इंक्रीज, व्हेन नॉन ओलाटाइल सॉल्यूट, व्हेन बॉइलिंग पॉइंट विल इंक्रीज, व्हेन नॉन ओलाटाइल सॉल्यूट इज एडेड, नॉन ओलाटाइल सॉल्यूट इज एडेड इन टू सॉल्वेंट, व्हेन इन टू
solvent, a boiling point will increase and that is called as elevation in boiling point. किसको बोलूंगा मैं, explain कर रहा हूं मैं with proper example. हा? किसको बोलूंगा मैं elevation in boiling point when non-volatile solute is added into the solvent, the boiling point of solution will increase. Boiling point of solution will increase and this increase in boiling point, it is called as elevation in boiling point. Okay. Now the question arises here, what is the mean non-volatile solute and volatile solute? अब मैं volatile solute किसको बोलूंगा, अपने देखिए. And what is the non-volatile solute? Volatile solute means we can say which easily get evaporate. जल्दी से उसके vapors आना शुरू हो जाते हैं. It easily get evaporates. जल्दी से उसके vapors आना शुरू हो जाते हैं. जैसे तुम्हारा acetone है, 56 डिग्री सेल्सियस एसीटोन का बॉइलिंग पॉइंट है. व्हेन यू विल ओपन द बॉटल ऑफ एसीटोन, जैसे आप लोग एसीटोन की बॉटल को ओपन करेंगे उसका वेपर्स स्टार्ट हो जाएगा. क्यों उसका वेपर्स आना स्टार्ट हो जाएगा? बिकॉज इट हैज अ लो बॉइलिंग पॉइंट. उसका बॉइलिंग पॉइंट इतना कम है कि रूम टेम्परेचर पर ही वो बॉइल्ड होना स्टार्ट हो जाता है, मीन स्काई में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाता है वो वेपर स्टेट में. ओके देखो मैं एग्जांपल देता हूं. एंड नॉन वोलेटाइल मीन्स विच नॉट गेट इजिली इवोपरेट, विच गेट इजिली इवोपरेट इट इज वोलेटाइल. और जो इजिली इवोपरेट नहीं होता उसको मैं क्या बोलूंगा, नॉन वोलेटाइल. एक्चुअली जो वेपोराइजेशन है, वेपर्स का आना, एक्चुअली इट इज अ सरफेस फेनोमिनन. ये कौन सा फेनोमिनन है? सरफेस फेनोमिनन. फॉर एग्जाम्पल अ कंटेनर कंटेनिंग वाटर, मैंने एक बीकर लिया कंटेनर और वी कैन से अ बीकर. ओके Take one beaker and that beaker containing water. ये beaker में क्या लिया अपन ने? Water ली. Okay? ये beaker में आपने कोई भी एक solvent लिए, suppose. आपने क्या लिया यहां पर? कोई भी एक solvent. Now, this is the surface area. ये जो है ये क्या हो गया? वो solvent का surface area. अब ये जो surface area है इसमें क्या रहने वाले हैं? Only solvent particles. क्या रहने वाले इसमें? ओनली सॉल्वेंट पार्टिकल. सो यहां जो एस्केपिंग प्रॉपर्टी रहेगा, कौन सी प्रॉपर्टी? एस्केपिंग कैपेसिटी या एस्केपिंग प्रॉपर्टी, वेपर्स का बाहर आना, एस्केप होना. ये जो एस्केपिंग प्रॉपर्टी रहेगा ये फास्ट रहेगा. ये एस्केपिंग प्रॉपर्टी क्या रहेगा? फास्ट रहेगा. क्यों ये एस्केपिंग प्रॉपर्टी फास्ट रहेगा? बिकॉज एट द सर्फेस ओनली सॉलिड सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स या सॉल्वेंट पार्टिकल्स आर देयर. नाउ टेक वन अनदर बीकर कंटेनिंग सॉल्वेंट प्लस सॉल्यूट. ये एक और मैंने बीकर लिया. ओके नाउ दिस बीकर कंटेनिंग सॉल्वेंट, दिस बीकर कंटेनिंग सॉल्वेंट एड नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट. अब मैं इसमें क्या ऐड कर रहा हूं यहां पर? नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट. मैंने इसमें सपोज ऐड किया NaCl. नाउ दिस इज सॉल्वेंट, यू आर एडिंग सॉल्यूट, सो दिस बिकम सॉल्यूशन. ये क्या हो जाएगा तुम्हारा? सॉल्यूशन. अब क्वेश्चन अराइज, एट द सरफेस ओनली सॉल्वेंट पार्टिकल्स विल रिमेन. अब मैंने सॉल्वेंट लिया उसमें सॉल्यूट ऐड किया, सॉल्यूशन बनाया. नाउ अब ये जो सॉल्यूशन है इसके सरफेस पर सिर्फ सॉल्वेंट पार्टिकल्स रहेंगे? नो, वहां पर क्या रहेंगे? सॉल्वेंट एज वेल एज सॉल्यूट पार्टिकल्स. क्या रहेंगे इसके सरफेस पर? सॉल्वेंट एज वेल एंड सॉल्यूट पार्टिकल्स. अब ये जो सॉल्यूट पार्टिकल सरफेस पर आएंगे वो क्या करेंगे? वेपर्स को इतना इजिली स्केप होने देंगे क्या? वेपर्स को इतना इजिली स्केप. यहां क्या था? ओनली सॉल्वेंट पार्टिकल्स थे सरफेस पर, एट द सरफेस. यहां पर सॉल्यूट पार्टिकल्स भी है तो यहां जो एस्केपिंग प्रॉपर्टी है वो कम हो जाएंगी, एस्केपिंग कैपेसिटी वो कम हो जाएंगी. क्यों कम हो जाएंगी? क्योंकि यहां पर सॉल्यूट पार्टिकल्स कहीं ना कहीं वो वेपर प्रेशर को रोकेंगे. फिर भी मुझे ये इसका जो वेपर प्रेशर है ये 1 atmosphere करना है, मीन्स इक्वल टू एटमोस्फेरिक प्रेशर करना है. मुझे क्या करना पड़ेगा? इसको हीट करना पड़ेगा. क्या करेंगे अपन इसको? वी विल बिगिन द हीटिंग. अपन क्या स्टार्ट करेंगे? हीटिंग. अपन हीटिंग स्टार्ट कर रहे हैं, क्या स्टार्ट कर रहे हैं? अपन टेम्परेचर क्या बढ़ा रहे हैं? अपन यहां पर टेम्परेचर. अब जैसी टेम्परेचर आप लोग हीटिंग स्टार्ट करेंगे, टेम्परेचर बढ़ेगा, सॉल्यूट डिजोल्व हो जाएगा एंड दैट वेपर्स विल इजीली एस्केप आउट. यहां पर विदाउट हीटिंग या नॉर्मल इसमें वेपराइजेशन हो रहा था बिकॉज इमर्जिंग या एस्केपिंग प्रॉपर्टी कैपेसिटी ज्यादा थी. लेकिन यहां सरफेस पर सॉल्यूट पार्टिकल्स भी है तो वो उतना इजिली या उसकी एस्केपिंग प्रॉपर्टी उतना
फास्ट नहीं रहेगी, आपने वो हीट करना पड़ेगा। मींस किसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा रहेगा, किसका टेम्परेचर ज्यादा रहेगा, प्योर सॉल्वेंट का या सॉल्यूशन का। अपन यहाँ हीट कर रहे हैं, मींस वी आर इंक्रीजिंग द टेम्परेचर। सो बाय लुकिंग टू दिस टू एग्जांपल वी कैन से द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन विल बी ग्रेटर एज कंपेयर टू द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ द सॉल्वेंट। एंड दिस इज द टर्म व्हेन नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट इज एडेड इनटू द सॉल्वेंट, बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन विल इंक्रीज। जैसे मैं नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करूंगा तो उसका बॉइलिंग पॉइंट क्यों इंक्रीज होगा, बिकॉज इट इज वेपर प्रेशर, इट इज अ सरफेस फेनोमेनन। इन केस ऑफ प्योर सॉल्वेंट एट द सरफेस ओनली सॉल्वेंट पार्टिकल्स आर देयर एंड एस्केपिंग प्रॉपर्टी, वेपराइजेशन होना, एस्केपिंग कैपेसिटी विल बी फास्ट। बट इन केस ऑफ सॉल्वेंट कंटेनिंग नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट एट द सरफेस सॉल्यूट पार्टिकल्स आर ऑल्सो देयर एंड दिस सॉल्यूट पार्टिकल्स डिक्रीज द एस्केपिंग कैपेसिटी एंड फॉर दैट पर्पज वी हैव टू हीट द सॉल्यूशन। और जैसे आप लोग हीटिंग स्टार्ट करेंगे डेफिनेटली दैट सॉल्यूशन विल कन्वर्ट इनटू वेपर स्टेट। बाय लुकिंग टू दिस वी कैन कंक्लूड दैट द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन विल बी ग्रेटर देन बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सॉल्वेंट। बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन विल बी ग्रेटर देन बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सॉल्वेंट। सपोज TB is the boiling point of solution and T naught B or T zero B is the boiling point of solvent. Okay, and the difference between these two boiling point is called as the elevation in boiling point. Kiska difference? The difference between boiling point of solution and that of solvent. Now elevation in boiling point, it is represented by symbol delta TB and its formula is TB minus T0B. What is the formula for elevation in boiling point? Delta TB is equal to TB minus T naught B. Now TB is the boiling point of solution and T naught B is the boiling point of solvent and delta TB is boiling elevation in boiling point. So dear student, now are you getting my concept? What is elevation in boiling point? It is the difference between boiling point of solution and that of the boiling point of solvent. Now question may arise, which has a higher boiling point? आपको यहां question बनता है, किसका boiling point ज्यादा रहेगा? Boiling point of solution. Okay, which has low boiling point? Boiling point of solvent. Why the boiling point of solution increases when non-volatile solute is added into the solvent? यहां question बनता है, आप लोगों का question आता है, why the boiling point will increase when non-volatile solute is added into the solution? So actually it depends upon vapor pressure, and vapor pressure, it is a surface phenomenon. Vapor pressure क्या? It is a surface phenomenon, and these two points with diagram you have to explain. Okay, so our second colligative property is elevation in boiling point, and in detail we will discuss what is elevation in boiling point, how elevation in boiling point is related to concentration, and how to determine the molecular weight of solute by elevation in boiling point. Okay, so let me revise. What is boiling point? The temperature at which vapor pressure of liquid is equal to atmospheric pressure, means 1 atmosphere. What is elevation in boiling point? Now it is represented by delta TB. It is the difference, matlab minus difference between boiling point of solution and that of the boiling point of solvent, and this difference is called as elevation in boiling point. Why there is an elevate increase in boiling point? Because when non-volatile solute is added into the solvent, its boiling point will increase, and that increase in boiling point is called as elevation in boiling point. Okay, now pause your video, note down all points. Okay, so our concept is elevation in boiling point. Now next part we are going to discuss relation between elevation in boiling point and concentration. Relation between elevation in boiling point and concentration. देखो
11 में आपका पॉइंट कवर होगा. व्हाट इज कॉन्सेंट्रेशन? द अमाउंट ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट इन गिवन अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट. अमाउंट ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट इन गिवन अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट और सॉल्यूशन. अब कॉन्सेंट्रेशन के डिफरेंट वेज है. टू एक्सप्रेस द कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन को डिफाइन करने के अलग अलग मेथड्स है. जैसे एक है मोलैरिटी, नॉर्मैलिटी, मोलैलिटी, मोल फ्रैक्शन, परसेंट बाय वेट, परसेंट बाय वॉल्यूम. ऑल आर द डिफरेंट मेथड्स और वेज टू एक्सप्रेस द कॉन्सेंट्रेशन. ओके, कॉन्सेंट्रेशन के डिफरेंट नेम्स है. जैसे कॉन्सेंट्रेशन को आप मोलैरिटी के फॉर्म में एक्सप्लेन कर सकते. कॉन्सेंट्रेशन यू कैन डिफाइन इन द फॉर्म ऑफ मोलैलिटी, नॉर्मैलिटी, मोल फ्रैक्शन, परसेंट बाय वेट. ओके, सो कॉन्सेंट्रेशन वी नो द अमाउंट ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट इन गिवन अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट और सॉल्यूशन, दैट इज कॉल्ड एज कॉन्सेंट्रेशन. नाउ आवर कंसेप्ट, व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, डेल्टा टीबी एंड कॉन्सेंट्रेशन. स्टूडेंट, बिफोर गोइंग टू स्टार्ट दिस पार्ट, लेट मी नो व्हाट इज कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी. अपने को मालूम है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में किसको बोलूंगा? द प्रॉपर्टी हुज वैल्यू डिपेंड्स अपॉन, या द प्रॉपर्टी विच डिपेंड्स अपॉन नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स बट डू नॉट डिपेंड्स अपॉन द नेचर. अब जैसे दो पॉइंट है, वन इज योर बॉइलिंग पॉइंट एंड सेकेंड वन इज एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट. अब बॉइलिंग पॉइंट इज अ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी. Boiling point is a colligative property? No. Elevation in boiling point is a colligative property. Boiling point is not a colligative property. Boiling point colligative property nahi rahega. Boiling point ka badhna, elevation in boiling point. And why there will be increase in boiling point? क्यों बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होगा? बिकॉज नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, आप लोग उसमें सॉल्यूट पार्टिकल्स एड कर रहे सॉल्वेंट में. When non-volatile solute is added into the solvent, a boiling point will increase. Boiling point कब change होगा? जब उसमें आप लोग non-volatile solute डालेंगे. और वो increase in boiling point को मैं क्या बोलता है? Elevation in boiling point. And that's why elevation in boiling point is a colligative property, which depends upon number of solid particle. Depends मतलब यहाँ ये colligative boiling point increase हो रहा. क्यों increase हो रहा boiling point? क्योंकि we are adding solute particles. Non-volatile solute we are adding in the solvent to form the solution, and after addition of that non-volatile solute, there is a rise in boiling point, and that's why elevation in boiling point is a colligative property. But boiling point is not a colligative property. Now let's start the relation between elevation in boiling point and concentration. Since elevation in boiling point is a colligative property, इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कॉन्सेंट्रेशन. अब देखो कॉन्सेंट्रेशन का डेफिनेशन क्या बोले अपने यहां पर, कि द अमाउंट ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट इन गिवन अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट और सॉल्यूशन. एंड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी अपन किसको बोलते हैं? विच डिपेंड्स अपॉन द नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स. अमाउंट, सॉल्यूट, कॉन्सेंट्रेशन, ये सब एक ही टर्म्स रहते. कॉन्सेंट्रेशन वी कैन से अमाउंट, कॉन्सेंट्रेशन वी कैन से अमाउंट, कॉन्सेंट्रेशन वी कैन से क्वांटिटी, अमाउंट वी कैन से कॉन्सेंट्रेशन. एंड बाय लुकिंग टू दैट वन कैन राइट हेयर डेल्टा टीबी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कॉन्सेंट्रेशन, और वी कैन राइट हेयर डेल्टा टीबी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्मॉल एम, वेयर स्मॉल एम इज द मोलैलिटी इन टर्म्स ऑफ कॉन्सेंट्रेशन. वट इज स्मॉल एम? स्मॉल एम क्या हो गया आपका? मोलैलिटी. इट इज द फॉर्म ऑफ कॉन्सेंट्रेशन. मोलैलिटी इट इज द फॉर्म ऑफ कॉन्सेंट्रेशन. नाउ रिमूव दिस प्रोपोर्शनल, सो वी कैन राइट हियर डेल्टा टीबी इज इक्वल टू के. आपको पता है रिमूवल का मेथड क्या रहता है? यूज एनी कॉन्स्टेंट, प्रोपोर्शनलिटी कॉन्स्टेंट के इन टू एम. अब इंस्टेड ऑफ के आई एम राइटिंग हियर केबी. के प्रोपोर्शनलिटी कॉन्स्टेंट, KB is also a proportionality constant. KB भी क्या हो जाएगा आपका? KB is also a proportionality constant. It is called as molal elevation constant. Proportionality constant या KB को अपन यहां क्या बोलेंगे? Molal elevation constant. Molal elevation constant. Okay, that is called as KB. Molal elevation constant, and it is known as
KB. Now rearrange this equation. So we can write here, after rearrangement, we can write here KB is equal to delta TB upon M, where delta TB is elevation in boiling point and M is the molality. And what is the definition of molality? What is the definition of molality? Number of moles of solute. Solute means 2. Number of mole means N. Number of moles of solute divided by a present in weight of solvent in kg. Present in weight of solvent in kg. अब solvent के लिए अपन क्या लेंगे? W1. 1 for solvent and 2 for solute. So what is the formula for molality? N2 upon W1 in kg. What is N2? Number of moles of solute. W1, it is the weight of solvent in kg. Now substitute the unit of all points here. Okay. Now here the unit of molality is number of moles. Iske liye unit aata mole per kg. Iske liye unit kya jayega? Molality ke liye moles per kg. Now substitute the unit here. Delta TB, it is elevation in boiling point. Its unit take degree Celsius or Kelvin. क्या लेंगे अपन यहां पर? डिग्री सेल्सियस और केल्विन. एंड मोलालिटी का यूनिट क्या आएगा? मोल पर केजी. मोल पर केजी. नाउ सिंप्लीफाई दिस इक्वेशन. व्हाट इज द यूनिट ऑफ केबी? सो हियर यूनिट ऑफ केबी इज, नाउ इट इज केल्विन. इट बिकम इनवर्ट, इसका उल्टा हो जाएगा केल्विन किलोग्राम पर मोल. क्या यूनिट हो जाएगा इसका? केल्विन किलोग्राम पर मोल. अब आपको ये डिवाइड नहीं लिखना है, तो सिंप्लीफाई मोल इनवर्स वन. नाउ इट इज द यूनिट ऑफ मोलाल एलिवेशन कांस्टेंट. किसका यूनिट है ये? मोलाल एलिवेशन कांस्टेंट. सो व्हाट इज द यूनिट ऑफ मोलाल एलिवेशन कांस्टेंट? के मींस केल्विन किलोग्राम, ये माइनस वन है मतलब डिवाइड में, पर मोल्स. एंड इट इज द यूनिट ऑफ योर मोलाल एलिवेशन कॉन्स्टेंट. ओके, सो दिस इज द रिलेशन बिटवीन मोलालिटी या कॉन्सेंट्रेशन एंड एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट. किसका रिलेशन हो गया ये? रिलेशन बिटवीन मोल एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट एंड कॉन्सेंट्रेशन इन टर्म्स ऑफ मोलालिटी. MOLALITY, मोलालिटी. ओके, सो note down this point. Here elevation in boiling point is directly proportional to concentration in terms of molality. Remove proportional, so this become is equal to KB. Now rearrange this equation, write all points where delta TB is elevation in boiling point, small m is the molality, and here KB is the molar elevation constant. Now our next concept, how to determine molecular weight of solute by elevation in boiling point. My question, your question arise here, determine molecular weight of solute. अब molecular weight of solute means M2. Molecular weight of solute by elevation in boiling point. Determine molecular weight of solute by elevation in boiling point. And such type of question may arise in your final examination. अब मुझे find out करना है molecular weight of solute by elevation in boiling point. Simple मैं relation use करूंगा. The relation between concentration and elevation in boiling point. और वो relation क्या आएगा? What is the relation between concentration and elevation in boiling point? So delta TB is equal to KB into M. Right here. Delta TB is equal to KB into M. But M means molality is equal to number of moles of solute. Okay. Number of moles of solute divided by weight of solvent in kg. Number of moles of solute divided by weight of solvent in kg. So molality become number of moles of solute means N2 upon weight of solvent means W1, and its unit is kg. Now substitute this value here. So we can write delta TB is equal to KB into N2 upon W1 in kg.
means here we can say W1 gram of solvent, okay, and N2 क्या हो गया आपका number of moles of solute, okay, and Kb is the molar elevation constant. I hope you have written this part. मुझे ये rough करना पड़ेगा. Now we have to find out या determine the molecular weight of solute by elevation in boiling point. अपने क्या find out करना है? Molecular weight of solute by elevation in boiling point, okay? Now here, what is N2? Now, according to this relation we have written, delta Tb is equal to Kb into N2 upon W1. Now here, N2 upon W1, actually it is the formula for molality. But what is N2? N2 kya idhar? Number of moles of solute. And how to find out the number of moles? Main number of moles kaisa find out karta hun? Now, weight upon molecular weight. कैसा फाइंड आउट करते हैं अपन? वेट अपॉन मॉलिक्यूलर वेट. नाउ इट इज द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट, सो इट इज एन टू. नाउ इट इज द वेट ऑफ सॉल्यूट मींस डब्ल्यू टू एंड मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट मींस एम टू. सब्स्टिट्यूट दिस वैल्यू हियर, वी कैन राइट डेल्टा टी बी इज इक्वल टू के बी. ओके, के बी इंस्टेड ऑफ एन टू राइट देयर डब्ल्यू टू बाय एम टू divided by W1 in kg. Now, simplify this equation. We can write here delta Tb is equal to Kb, okay, Kb W2 upon M2, okay, and this become W1 by 1 means 1 by W1 in kg. ओके, सिंपल मैथमेटिक्स है, आप लोगों को पता है, इसमें ज्यादा डिटेल की जरूरत नहीं. डब्ल्यू टू अपॉन एम टू इन टू वन अपॉन डब्ल्यू वन, सो डब्ल्यू टू अपॉन एम टू इन डब्ल्यू वन, एंड दिस इज द फॉर्मूला टू फाइंड आउट द मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉलिड. सो वी कैन रीअरेंज दिस इक्वेशन, वी हैव टू फाइंड आउट द एम टू. अपने को एम टू फाइंड आउट करना है, सो मैं ये इक्वेशन रीअरेंज करूंगा. एम टू इज इक्वल टू, ओके, एम टू इज इक्वल टू के बी डब्ल्यू टू अपॉन W1 delta Tb. Now just change the position. Okay? Shift karo. So M2 is equal to Kb W2 upon W1 delta Tb. Now this W1, it is in kilogram. Suppose weight of solvent is given in gram. If weight of solvent is given in gram. Weight of solvent is given in gram. For at that time we have to change this W kg in gram, and we know 1 kg is equal to 1000 gram. 1 kg is equal to 1000 gram, okay, and 1 gram is equal to 1 by 1000 kg. So by that we can write here M2 is equal to Kb W2 1000 upon W1 delta Tb. अब ये जो W1 रहेगा, that W1 in gram. Okay? सिर्फ changes क्या आएंगे? कि it is multiplied by 1000. It is multiplied by 1000. कब मैं उसको 1000 से multiply करूंगा? When W1 is given in gram, and this is the formula to find out the molecular weight of solute by elevation in boiling point. Okay, so our second colligative property was elevation in boiling point. What is boiling point? The temperature at which vapor pressure of liquid is equal to atmospheric pressure. Okay, and what is elevation in boiling point? When non-volatile solute is added into the solvent, its boiling point will increase, and that increase in boiling point is called as elevation in boiling point. Now elevation in boiling point, it is represented by symbol delta Tb, and Tb is the boiling point of solution, T naught B is the boiling point of solvent. किसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा रहेगा? सॉल्यूशन का, एज कंपेयर टू सॉल्वर. सो दैट डिफरेंस इज कॉल्ड एज एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट. डेल्टा टीबी इज इक्वल टू टीबी माइनस टी नॉट बी. व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट एंड कॉन्सेंट्रेशन? सो डेल्टा टीबी इज इक्वल टू केबी इन टू एम. हाउ टू डिटरमाइन मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट बाय एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट? कैसा डिटरमाइन करूंगा मैं मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट बाय एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट? सो अकॉर्डिंग टू रिलेशन,
वी हैव स्टडीड डेल्टा टीबी इज इक्वल टू केबी इनटू एम, वेयर एम इज द मोलैलिटी व्हिच इज डिफाइंड एज द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट अपॉन वेट ऑफ सॉल्वेंट इन केजी. नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट मीन्स इट इज एन टू. Weight of solvent means it is W1 in kg. So this formula become delta TB is equal to KB N2 by W1. But number of moles N2 is equal to W2 by M2. Okay. Substitute this value. We can write by this formula. We can write here delta TB is equal to KB W2 upon M2 divided by W1. Simplify this equation. So delta TB is equal to KB W2 upon M2 into W1 by W1 in kg. Okay, rearrange this equation. We have to find out the molecular weight of solute. So M2 is equal to KB W2 upon W1 delta TB. Now here W1 is in kilogram. If we want in gram, so it is multiplied by 1000. Okay, so this is a formula to find out the molecular weight of solute by elevation in boiling point. And this is all about our second colligative property, that is elevation in boiling point. Now pause your video, note down all this point. Immediately we will start what is depression in freezing point. No, note down all points. Now this is important concept, how to determine molecular weight of solute by elevation in boiling point. And second one is here, what is the relation between elevation in boiling point and concentration terms. Note down all points. Okay, student, now our next and small and simple concept related to colligative property, that is third colligative property, depression in freezing point. Abhi apne elevation in boiling point dekhe. Elevate matlab increase hona, boiling point badhega. Why boiling point will increase? So when non-volatile solute is added into the solvent, same setup karunga main. And we will discuss about the depression, matlab kam hona. Freezing point ka kam hona. Depression in freezing point. Now we will start our concept from simple definition. What is freezing point? Aap logo ko pata hai. No need to repeat it. What is freezing point? The temperature at which liquid freezed. The temperature at which liquid freezing is called as freezing point. Okay. But actually we can define it, the temperature at which vapor pressure of liquid in equilibrium with, vapor pressure of liquid in equilibrium with, yeah, equal to, vapor pressure of liquid equal to vapor pressure of solid is called as freezing point. Kaisa define karunga main freezing point ko? The temperature at which vapor pressure of liquid in equilibrium, matlab equal to vapor pressure of solid, that constant temperature is called as freezing point. Now this depression in freezing point we will discuss with same setup, same concept. Suppose beaker containing solvent. Okay, now this is a beaker containing pure solvents. Okay, beaker containing pure solvent, and this one is a beaker containing solvent, and we are adding non-volatile solute. We are adding non-volatile solute, means this become a solution. This become a solution. If T naught F is the freezing point of solvent and TF is the freezing point of solution. Now it is the freezing point of solution and this one is freezing point of solvent. Now my point, when a non-volatile solute is added into the solvent, when non-volatile solute is added into the solvent, what is the effect on freezing point? जब मैं नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को सॉल्वेंट में ऐड कर रहा था तो बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो रहा था, बट व्हाट अबाउट द फ्रीजिंग पॉइंट? देयर विल बी डिक्रीज इन फ्रीजिंग पॉइंट, एंड दैट डिक्रीज इन फ्रीजिंग पॉइंट इज कॉल्ड एज डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट. व्हाई द फ्रीजिंग पॉइंट विल डिक्रीज, वो मैं बता रहा हूं, आप लोग घर में करके देख सकते.
When non-volatile solute is added into the solvent, freezing point will decrease, and that decrease in freezing point is called as depression in freezing point. Now see, this is a pure solvent. When you will cool it, आप लोग इसको cool करेंगे, तो it get easily freezed. It get easily free. अब vapors जो रहते होगा सिर्फ heat करने पर नहीं आते. आप लोग just open your refrigerator door. आप लोग जब रेफ्रिजरेटर का डोर ओपन करेंगे उसमें से भाप निकलती है, वेपर्स निकलते हैं. सो नॉर्मली व्हेन यू विल हीट इट, सो इट विल इजीली वेपराइज्ड, इट गेट फ्रीज्ड, सॉलिड बनेगा वो, लेकिन उसमें से भी वेपर्स निकलेंगे. इट गेट इजीली वेपराइज्ड. क्यों यहां पर इजीली वेपराइज्ड होगा? बिकॉज एट द सर्फेस ओनली सॉल्वेंट पार्टिकल्स आर देयर. At the surface only solvent particles are there. But in second case here, so solvent plus non-volatile solute is there. Solvent plus non-volatile solute is there. So यहां पर जो escaping capacity रहेगा, vaporization को जो capacity रहेगा as compared to pure solvent, यहां कम रहेगा. Escaping capacity यहां क्या रहेगा? कम रहेगा. मतलब ये इजीली वेपराइज नहीं होगा, इजीली फ्रीज नहीं होगा. मुझे उसके लिए क्या करना पड़ेगा? कूलिंग बढ़ाना पड़ेगा. मुझे उसको सॉलिड में कन्वर्ट करने के लिए, या वन उसका वेपर प्रेशर लिक्विड और सॉलिड का सेम करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? कूलिंग बढ़ाना पड़ेगा. ना कूलिंग बढ़ाना पड़ेगा मीन्स अपन उसको कूल कर रहे हैं, उसका टेम्परेचर क्या हो रहा? अगर इसका टेम्परेचर 0 degrees Celsius है तो डेफिनेटली मैं ज्यादा कूलिंग कर रहा, तो इसका टेम्परेचर क्या आएगा? बिलो 0 degrees Celsius. मतलब यहां फ्रीजिंग पॉइंट क्या होगा? डिक्रीज होगा. एंड दैट डिक्रीज इन फ्रीजिंग पॉइंट इज कॉल्ड एज डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट. मैं यहां इसका कूलिंग क्यों बढ़ा रहा? क्योंकि मुझे उसका वेपराइजेशन बढ़ाना है, मुझे वेपर्स बढ़ाना है. वो वेपर्स का जो एस्केपिंग कैपेसिटी है, बाहर निकलने का जो कैपेसिटी है, मुझे वो बढ़ाना है. उसके लिए मैं उसको कूलिंग बढ़ा रहा हूं. ओके. एंड बाय लुकिंग टू दैट वी कैन से द फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्वेंट इज ग्रेटर देन फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन. एंड द डिफरेंस बिटवीन दिस टू इज कॉल्ड एज डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट. इफ डेल्टा टी एफ इज द डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, सो इट्स फॉर्मूला बिकम टी नॉट एफ, इट्स फॉर्मूला बिकम टी नॉट एफ माइनस टी एफ. नाउ टी नॉट एफ इज द फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्वेंट एंड टी एफ इज फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन. सो हाउ टू डिफाइन डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट? कैसा मैं डिफाइन करूंगा डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट? सो इट इज द डिफरेंस बिटवीन फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्वेंट एंड सॉल्यूशन. It is a difference between freezing point of solvent and freezing point of solution. So the boiling point of solution will be greater than boiling point of solvent. Freezing point of solvent will be greater than the freezing point of solution because it depends upon vapor pressure. And vapor pressure, it is a surface phenomenon. हमेशा याद रखो, जितना volatile compound रहेगा उतना easily ऑपरेट होगा, वेपराइजेशन होगा, उतना उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या रहेगा? कम रहेगा. मीन्स वी कैन से वेपर प्रेशर इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू बॉइलिंग पॉइंट. सीईटी स्टूडेंट्स, नीट, जेडब्ल्यूई, ट्राई टू रिमेंबर, वेपर प्रेशर इट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू बॉइलिंग पॉइंट. नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट नॉट इजिली इवॉपरेट, इट रिक्वायर्ड टेम्परेचर, इट्स बॉइलिंग पॉइंट विल बी हाई. ओके, okay, let it be, try to remember. So this is our third colligative property, that is depression in freezing point. So what is freezing point? The constant temperature at which vapor pressure of liquid is equal to vapor pressure of solute. And what is the depression in freezing point? When non-volatile solute is added into the solvent, its freezing point will decrease, and that decrease in freezing point is called as depression in freezing point. Or we can properly define depression in freezing point is difference between freezing point of solvent and that of solution. Okay, so this is all about our third colligative property, that is depression in freezing point. Okay, now student, our next and small concept, actually we should not discuss this part, it should be homework to you, but let we will discuss this part. Okay, the relation between depression in freezing point and concentration, relation between
रिलेशन बिटवीन डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट एंड कॉन्सनट्रेशन। चलो जल्दी जल्दी मुझे बोलो क्या रिलेशन आएगा। नाउ सिंस डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट इज अ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, इट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कॉन्सेंट्रेशन, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन मीन्स अमाउंट क्वांटिटी। ओके, सो अपन यहां क्या लिखेंगे, डेल्टा टी एफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कॉन्सेंट्रेशन एंड दैट कॉन्सेंट्रेशन इन टर्म्स ऑफ मोलैलिटी। सो वी कैन से डेल्टा टी एफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्मॉल एम, रिमूव दिस प्रोपोर्शनल, सो दिस बिकम डेल्टा टी एफ इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट के फ्रीजिंग पॉइंट का एफ इन टू एम। नाउ दिस इज कॉल्ड एज के एफ प्रोपोर्शनलिटी कॉन्स्टेंट, मोलाल डिप्रेशन कॉन्स्टेंट। वो क्या था, मोलाल एलिवेशन कॉन्स्टेंट, ये क्या है मोलाल डिप्रेशन कॉन्स्टेंट। नाउ व्हाट इज द यूनिट ऑफ के एफ, व्हाट इज द यूनिट ऑफ के एफ, सो रीअरेंज दिस इक्वेशन, सो दिस बिकम के एफ इज इक्वल टू डेल्टा टी एफ अपॉन एम। व्हाट इज द यूनिट ऑफ के एफ, के एफ इज सॉरी डेल्टा टी एफ, डेल्टा टी एफ इट्स यूनिट इज केल्विन, एंड जस्ट वी हैव डिस्कस व्हाट इज द यूनिट ऑफ मोलैलिटी, मोलैलिटी के लिए यूनिट क्या आएगा यहां पर, मोल्स, मोल पर केजी, सो इट्स यूनिट बिकम केल्विन किलोग्राम पर मोल। क्या हो जाएगा के एफ का यूनिट, इट्स यूनिट बिकम केल्विन किलोग्राम पर मोल, जस्ट चेंज द साइन, अपने वहां पर के भी यूज किए थे यूज हेयर के एफ, डेल्टा टी भी यूज किए थे यूज हेयर डेल्टा टी एफ, ऑल आर द कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी विच डिपेंड्स अपॉन नंबर ऑफ सॉल्यूड पार्टिकल। नाउ द क्वेश्चन इज गिवन टू यू, क्वेश्चन डिटरमाइन मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट, डिटरमाइन मॉलिक्यूलर वेट ऑफ, मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट बाय डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट बाय डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। करो कैसा फाइंड आउट करेंगे, मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट बाय डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, नथिंग इज न्यू, नथिंग इज न्यू, सेम कंसेप्ट वी विल फॉलो हियर, दैट इज इंस्टेड ऑफ डेल्टा टी बी टेक डेल्टा टी एफ, वी विल राइट हियर डेल्टा टी एफ इज इक्वल टू के एफ इन टू एम, बट व्हाट इज एम, हियर वी कैन से बट एम इज इक्वल टू एन टू अपॉन डब्ल्यू वन इन के जी, सब्स्टिट्यूट हियर वी कैन से डेल्टा टी एफ इज इक्वल टू के एफ एन टू अपॉन डब्ल्यू वन इन के जी। ये कहां से आया डब्ल्यू वन इन के जी, दैट इज डेफिनेशन ऑफ मोलैलिटी, वी कैन राइट हियर डेल्टा टी एफ इज इक्वल टू, ओके डेल्टा टी एफ एन टू इज इक्वल टू डब्ल्यू टू अपॉन एम टू, सो वी कैन राइट हियर डेल्टा टी एफ इज इक्वल टू के एफ डब्ल्यू टू अपॉन एम टू, रीअरेंज दिस इक्वेशन, एम टू इज इक्वल टू के एफ डब्ल्यू टू ओके अपॉन डेल्टा टी एफ डब्ल्यू वन, एंड दिस डब्ल्यू वन इज इन के जी। इफ वेट ऑफ सॉल्वेंट इज गिवन इन ग्राम, वी कैन राइट हियर एम टू इज इक्वल टू के एफ डब्ल्यू टू अपॉन डेल्टा टी एफ डब्ल्यू वन इन ग्राम इन टू थाउजेंड। ओके, ऑल कंसेप्ट्स आर सेम, नथिंग इज न्यू, जस्ट ट्राई टू रिमेंबर द डेफिनेशंस, व्हाट इज एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट एंड व्हाट इज डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, द डिफरेंस बिटवीन दिस टू कंसेप्ट इज इंपॉर्टेंट, एंड दिस इज अवर थर्ड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। अपना फर्स्ट कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी था एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, अवर सेकेंड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, और इसके पहले का जो अपन ने कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी डिस्कस किया था दैट इज रिलेटिव लोअरिंग इन वेपर प्रेशर, अ सिंपल कंसेप्ट, ट्राई टू रिमेंबर ऑल पॉइंट्स। ओके, थैंक यू। नाउ अवर नेक्स्ट एंड लास्ट वीडियो लेक्चर विल डिस्कस व्हाट इज ऑस्मोसिस, व्हाट इज ऑस्मोटिक प्रेशर, व्हाट इज रिवर्स आरओ ऑस्मोसिस, व्हाट इज हाइपोटोनिक सोल्यूशन, हाइपरटोनिक सोल्यूशन एंड आइसोटोनिक सोल्यूशन। थैंक यू।